दारू पीकर घर पर जाना, घर पर किसी को पता न चलने देना, यह एक कला है और मेरे सारे दोस्त कलाकार हैं। मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आई कि अगर पत्नी घर की लक्ष्मी है तो फिर वो पैसे क्यों मांगती है। गर्मी आने वाली है, अब सोना मुश्किल हो जाएगा क्योंकि रात में मच्छर घो घो करेंगे और दिन में कुल्फी वाले पोपो करेंगे। प्यार पागल बनाता है, दारू मूड फ्रेश करती है। प्यार में नींद नहीं आती है, दारू पीकर नींद अच्छी आती है। प्यार में एक मुलाकात के 2000 रुपए, दारू की एक बोतल के 400 रुपए। प्यार में सबकी सुनो, दारू पीकर सबको सुनाओ। फैसला आपके हाथ में है, पियो सिर उठा के, जियो लड़खड़ा के, शराबी एकता जिंदाबाद। अगर आपको कोई भी लड़की फोन नहीं करती तो घबराने की कोई बात नहीं। मैं आपको इसका एक तरीका बताता हूँ। आप अपना फोन उठाओ और दूसरी कंपनी में सिम चेंज करने का मैसेज डाल दो। फिर कस्टमर केयर वाली लड़की आपको तुरंत फोन करेगी और 15 मिनट तक आपको मनाती रहेगी। फिर उसके साथ आप खूब बातें करना।